एवरीबॉडी, वेलकम बैक टू ब्लिंग स्पार्कल। आज का जो वीडियो है इसमें मैंने काफ़ी खूबसूरत से स्टाइलिंग वेज दिखाया है, जिसमें आप एक सिंपल सा स्ट्रेट कट ब्रॉकेट कुर्ता या फिर इस तरीके का फ्लैट ब्रॉकेट कुर्ता जिसमें स्लिट्स ना हो, उनको आप किस तरह पेयर कर सकते हैं डिफरेंट बॉटम्स के साथ। या तो आप दुपट्टा को स्किप करके इस तरीके का प्लेन ब्रॉकेट पैंट्स के साथ जो फ्लेयर है स्कर्ट के साथ, या फिर इस तरीके के स्ट्रेट पैंट्स के साथ सिल्क में आप ट्राई कर सकते हैं, या फिर जो जिस मटेरियल में आपका ब्रॉकेट कुर्ता है उसी में आप पैंट सिलवा सकते हैं क्रॉप्ड स्टाइल, या फिर आप इस तरीके के सिंपल से स्ट्रेट कट पैंट्स को भी ऑप्ट कर सकते हैं। लेकिन जो ब्रॉकेट का असली जो फेस्टिवल मज़ा है वो स्कर्ट के साथ है। या तो आप नीचे अपने ओल्ड घाघरा के साथ पेयर कर सकते हैं, या फिर आप प्लेन सिल्क का जो क्लॉथ है या फिर ब्रॉकेट का लेकर आप स्कर्ट भी सिलवा सकते हैं, फ्लेयर्ड हो या फिर आपको ज़्यादा फ्लेयर हो, या फिर आपको अब बहुत ही ज़्यादा फ्लेयर हो तो आप बहुत ज़्यादा फ्लेयर वाला भी सिलवा सकते हैं। मोस्टली ये सब डिपेंड होता है आपके ब्रॉकेट कुर्ते की लेंथ के ऊपर। अगर आपका लेंथ बहुत ज़्यादा है तो आप ज़्यादा फ्लेयर रखा सकते हैं, छोटा है तो आप मीडियम फ्लेयर लेंथ को जा सकते हैं अपने स्कर्ट के साथ। अगर आपका ब्रॉकेट कुर्ता शॉर्ट है तो आप इस तरीके की प्रिंटेड पैंट्स बॉटम्स को ऑफ कर सकते हैं। अगर आपका मीडियम लेंथ है स्ट्रेट कट तो आप इस तरीके के फ्लैट बॉटम पैंट्स जिसमें काफ़ी सारा फ्लेयर हो, या फिर इस तरीके के शरारा या घरारा के लिए ऑफ कर सकते हैं। पटियाला पैंट्स के साथ भी काफ़ी खूबसूरत लगता है ब्रॉकेट की जो कुर्ती है या फिर कुर्ता है, तो देख सकते हैं एक अच्छा पंजाबी सूट का लुक आता है। तो आप उसके साथ प्लेन पंजाबी पटियाला आपके पैंट्स पेयर कर सकते हैं, या फिर प्रिंटेड भी ब्रॉकेट में इस तरीके की आप पेयर कर सकते हैं। तो इसमें जो मैंने दिखाए तो आप इसमें शरारा घरारा काफ़ी सारे वैरायटी के बॉटम्स देख सकेंगे। तो आप इसी में से इंस्पायर्ड होकर आप अपने ब्रॉकेट कुर्ते की डिज़ाइनिंग कीजिए और सिलवाइए। अगर आपको खुद सिलना आता है इट्स टू गुड, डेफिनेटली गिव इट अ ट्राई, और कमेंट करके बताएं कि आप किस तरीके के बॉटम्स के साथ अपना कुर्ता पहनना पसंद करेंगे। मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। टेक केयर एंड बाय बाय।